दोस्तों ठंड का मौसम चल रहा है और इस ठंड के सीज़न में दोस्तों जुकाम होना, ड्राई कफ होना बहुत ही ज़्यादा आम बात है। चाहे वो बच्चे हैं, बूढ़े हो या बुजुर्ग हैं, सभी में दोस्तों ये चीज़ आजकल बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे सिरप के बारे में बताऊंगा यदि आपको दोस्तों ड्राई कॉफ की समस्या हो रही हो या बेड कॉफ की आपको समस्या है। इनके अलावा सांस फूलने जैसा टेंडेंसी आपको हो जाता है, थ्रोट में इरिटेशन होता है, ब्रोंकाइटिस जैसा आपको समस्या है, ब्रोंकाई में आपको सूजन हो गया है, अस्थमाटिक जैसा समस्या है। इनके अलावा दोस्तों लंबे समय से आपको खांसी की प्रॉब्लम चल रहा है, तो इन सभी कंडीशन में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है दोस्तों ये सिरप। इसका नाम है दोस्तों टुंसिटिल कफ सिरप। दोस्तों ये एक होम्योपैथी सिरप है, इसमें किसी प्रकार साइड इफेक्ट नहीं है। सभी कंपनी के बने हुए एक प्रोडक्ट है दोस्तों, इसकी कीमत है 80 रुपीज़। इसको इस्तेमाल कैसे करना है दोस्तों, दिन में आपको 3 बार लेना है, 1 टीस्पून करके दोस्तों।